हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी रियलमी के फ़ोन में किसी के पास आप कॉल कर रहे हो तो आवाज़ ही नहीं जा रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऐप लिस्ट या फिर मैनेज ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपके रियलमी के फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल मतलब डाउनलोड होंगे वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपनी कॉल डायलर ऐप को यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है। जहाँ पे भी आपका कॉल डायलर ऐप होगा उसे आपको ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद फ्रेंड्स, सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा परमिशंस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अलाउड का ऑप्शन। उसका थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नॉट अलाउड का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कौन सा परमिशन जो है आपका नॉट अलाउड में है। तो सिंपली आपको सबसे पहले तो आपको दोनों या फिर जितना भी नॉट अलाउड में होगा सारे को आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स, एक काम और करिएगा, स्टोरेज एंड कैचेस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो क्लियर कैचेस, उसका फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज या फिर क्लियर ऑल डाटा मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको डिलीट कर देना है। इतना करने से फ्रेंड्स, आपकी कोई भी कॉल हिस्ट्री या फिर कोई भी आपका नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना काम करके उसके बाद पूरा बैक आइएगा। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, एक काम लास्ट करिएगा, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। देन यहाँ पे आपको री स्टार्ट या फिर रीबूट का ऑप्शन मिलेगा। तो एक बार अपने फ़ोन को री स्टार्ट या फिर रीबूट कर दीजिएगा। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा और आपके फ़ोन से कोई भी रिलेटेड प्रॉब्लम रहेगी वो 100% ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।